अस्सलामुअलैकुम। आज जो है वो जुमेरात का दिन है और 17 तारीख़ है, पहली जनवरी है 2019। और इस वक्त जो है वो अल-हसा में हूँ मैं और बहुत ज़्यादा आज सैंड स्टॉर्म है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं कि नज़र कुछ नहीं आ रहा, बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है। तो ये जुबैल, दम्माम और ये हसा में है इस वक्त, और दूसरी सिटी में मालूम नहीं मुझे, लेकिन यहाँ बहुत ज़्यादा है और कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा आगे। बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है, ये देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है, देख रहे हैं आप। اليوم واجد ساند ستورم واجد. اليوم ما في شغل. बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है और रोड पे गाड़ियाँ भी आप देख रहे हैं ना होने के बराबर हैं। और आप ये हवा चेक करें, आप ये दरख्त देखें, ये बिल्कुल टन हुए हुए हैं और बहुत ज़्यादा हवा भी है और सैंड स्टॉर्म भी है, दोनों साथ ही हैं। तो उस वजह से जो है वो आप देख सकते हैं, आज बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है इधर। बहुत ज़्यादा सैंड स्टॉर्म है और कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़।